हेलो पेरेंट्स, मैं पिंकी स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल पेरेंट्स हेल्प में। माय डियर पेरेंट्स, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। राधे राधे डियर पेरेंट्स। आज मैं अपनी वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि अगर आपके बेबी को जुकाम है, सर्दी है, कफ है, कोल्ड है, तो हम किस होम रेमेडीज से उसको ठीक कर सकते हैं। हालांकि जब से विंटर स्टार्ट हुई है मैंने कई वीडियोस डाली हुई हैं कि बच्चों को कफ जमा है तो हम कैसे उसको ठीक करें, नवजात के लिए क्या करना है, बड़े बच्चे के लिए क्या करना है। तो आज की जो वीडियो मैंने स्पेशली जो बनाई है वो बनाई है विक्स के ऊपर। जी हाँ, वैसे तो मार्केट में आपको विक्स मिल जाएगी, बेबी रब, जो कि स्पेशली बच्चों के लिए बनाई हुई है, जिसको कि हम इन्फेंट्स से लेकर बड़े बच्चों तक यूज़ कर सकते हैं। लेकिन फिर भी किसी किसी पेरेंट्स को डाउट रहता है, वो नहीं यूज़ करना चाहते कि पता नहीं हो सकता है वो बच्चों को सूट करे या नहीं, हो सकता है बच्चों को एलर्जी हो जाए, या हो सकता है बच्चा उसे लगा के इरिटेट हो। तो उन सारी जो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है मैंने अपनी इस वीडियो में दिया है। और मैंने जो इसमें विक्स बनाना बताया वो काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। अगर आपके बच्चे को बार बार सर्दी लग जाती है, उसे खांसी होती है, चेस्ट में कफ जमा हो जाता है, तो आप इसको बनाकर घर में रख सकते हैं और वो आगे लॉन्ग टाइम तक आपके काम में आएगी और काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। जब भी बच्चा रात में सोता है या दिन में सोता है, आप उसको बेबी के चेस्ट पर ऑल ओवर जहाँ जहाँ पर उसको हम लगा सकते हैं वहाँ पर आप उसको लगा दीजिए, बच्चे को बहुत आराम मिलेगा। स्पेशली जब भी विंटर स्टार्ट हो जाते हैं तो मैं घर पर ही बना कर रख लेती हूँ ताकि मुझे बार बार ना बनाने पड़े। अगर बच्चे को रात में प्रॉब्लम है तो मैं अपनी बेबी को क्विकली इसको लगा देती हूँ। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए मैं अपने इस वीडियो में आपको विक्स बनाना सिखाऊंगी, जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते स्टार्ट करते हैं। डियर मॉम्स, ये विक्स बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन लेंगे, जो भी आपके पास कंफर्टेबली अवेलेबल है वो आप ले लीजिए। तो मैंने ये अपने घर में से लिया है पैन। इसमें मैं क्या करूँगी, सबसे पहले जो भी मुझे यूज़ करना है, जैसे चाहे डालडा है या घी है या सरसों का तेल है या फिर कोकोनट ऑयल है, ये सारी जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं बच्चे की बॉडी को वार्म करने के लिए, बच्चे को सर्दी से बचाने के लिए। तो सबसे पहले जो मैंने ये लिया है घर का निकला हुआ घी, हम घर में ही घी निकालते हैं। तो ये मैंने घी पैन में डाल लिया, जैसे कि आप देख रही हैं। आप घी की जगह कुछ भी ले सकते हैं। अगर आप डालडा यूज़ करते हैं तो डालडा ले सकते हैं, सरसों का तेल ले सकते हैं, कोकोनट ऑयल ले सकते हैं, ठीक है। ये कोई भी आपके पास घर में है वो आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने घर का निकला हुआ घी लिया है, ठीक है। तो आपको ये तब तक गर्म करना है जब तक अच्छे से घी मेल्ट ना हो जाए। और ये देखिए मैंने पूजा वाला कपूर लिया है, ठीक है। आपको पूजा वाला कपूर लेना है और कपूर आप कितना लेंगे, 3-4 रिंग्स लेंगे। अगर आपने देखा होगा कि मैंने कितना घी लिया है, उसके अकॉर्डिंग मैंने इसमें 3-4 कपूर की रिंग डालेंगे, ठीक है। तो उसी हिसाब से आपको, अगर आप ज़्यादा बना रहे हो तो 4-5 ले सकते हो, कम बना रहे हो तो 2-3 या 3-4 ले सकते हैं। तो मैंने ये इसमें 4 ली हुई है, 4 या 5 समथिंग है इसमें, ठीक है। इस तरीके से आप इनको अच्छे से इसमें घुल जाने देंगे। आप इसमें डालेंगे जो घुल जाएंगे अच्छे से। और मैं इसमें, मुझे थोड़ा सा अभी कम लग रही है तो मैं इसमें 2-3 और इंक्लूड कर दूँगी। देखिए मैंने 2 और डाल दिए। ये मैंने लिया है हल्दी और ये है सेंधा नमक। सेंधा नमक खाने में और लगाने में दोनों में ही काफ़ी यूज़फुल रहता है, ठीक है। आप सभी जानते हैं कि हल्दी में एंटीसेप्टिक गुड होता है, जो सेंधा नमक है वो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होता है हर तरीके से। तो मैं हमेशा किसी भी होम रेमेडीज़ में सेंधा नमक ही यूज़ करती हूँ। तो ये मैंने सेंधा नमक लिया है और इसको अच्छे से ऑयल में मिक्स करेंगे, ठीक है। अच्छे से ये मिक्स हो जाएगा और साथ ही अब मैं इसमें डालने वाली हूँ हल्दी, ठीक है ना। अब आप देख सकेंगे कि ये मैंने हल्दी डाल दी है। हाँ, ये चुटकी भर आप थोड़ा सा हाफ़ स्पून से भी हाफ़ आप इसमें हल्दी डाल देंगे, क्योंकि हल्दी जो गर्म भी होती है, इसमें एंटीसेप्टिक गुड भी होते हैं और ये काफ़ी अच्छी होती है। तो आप इस तरीके से हल्दी भी डाल सकती हैं, ठीक है। तो मैंने भी हल्दी डाल दी है और इस तरीके से हिलाते रहिए ताकि जो भी मैंने हल्दी और नमक लिया है वो अच्छे से घी में मिक्स हो जाए। चम्मच से आप अच्छे से इस तरीके से हिलाते रहिए, ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा इसमें।
ठीक है, आप देख सकते हैं ये इस तरीके से मिक्स हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा नेक्स्ट स्टेप है इसको इस तरीके से छोड़ देंगे। आप ध्यान रखिए जब भी आप कपूर डालते हैं, कुछ भी डालते हैं, तो फ्लेम आपको सिम रखनी है। ये मैंने छोटी सी एक डिब्बी ली हुई है, इसमें मैं इसमें भर लूँगी। और इसी तरीके से आपके पास कोई भी खाली है डिब्बी, उसमें अच्छे से इसको भर लीजिए और स्टोर करके इसको रख सकती हैं। ठीक है, तो ये ठंडा हो चुका है, इसे ठंडा होने के लिए रहने दीजिए। और अब जब ये ठंडा हो जाए हल्का हल्का, तो इसमें मैंने आपको भी डिब्बी दिखाई थी, उसमें मैं इसको ये डाल दूँगी सारा। देखिए इसमें मैं डालने वाली हूँ। ठीक है, अच्छे से इसमें ये आप डाल दीजिए। हाँ, ये इस तरीके से ऐसे ही आप बनाकर इसको अच्छे से एक किसी भी छोटी सी डिब्बी में इसको स्टोर करके रख लें, आराम से 1 महीने तक चल जाएगी। तो माय डियर मॉम्स, जब ये बन जाएगी और जम जाएगी तो ये कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगी। ठीक है ना, जो कि मैंने यहाँ स्टोर कर रखी है। और ये देखिए कितनी सॉफ्ट है। और आप इसको बच्चे के चेस्ट पर, नेक पर, बैक पर, उसके फीट पर अप्लाई कर सकते हैं। इससे बच्चे को, अगर जैसे सपोज़ बच्चे को सर्दी हुई तो उसका कफ जमा हो जाता है जो कि निकलता नहीं है, तो आप क्या करोगे, जब बेबी रात में आप जब उसको सुलाने वाली होती है तब उसकी चेस्ट पे अच्छे से इसको रब कर दें। ठीक है, रब करने के बाद आप बच्चे के या तो इस चेस्ट एरिया पर हल्का सा कॉटन लगा दें पूरे एरिया पर। अगर कॉटन नहीं है तो आप कॉटन का कपड़ा यूज़ कर सकते हैं, कॉटन के कपड़े से रैप करके आप उसको कपड़े पहना दीजिए जो कि आप उसे पहनाती हैं। ठीक है, और उसको ओवरनाइट छोड़ दीजिए, सोने दीजिए। दिन में भी आप ऐसा कर सकती एक बार। आप यकीन मानिए आपके बच्चे का कफ निकल जाएगा और जो सरसर की आवाज़, घरघराहट की आवाज़ आ रही है वो भी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। आप यहाँ लगा सकते हैं इसको नोज पर भी, क्योंकि ये घर पर बना हुआ है, कोई इसका मतलब ऐसा कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है या बच्चों को कोई भी जलन या कुछ भी ऐसा कुछ नहीं होने वाला इससे। तो आप इजीली बच्चे के इसके नोज पर भी हल्के हल्के से लेकर उंगली में और हल्के हल्के यहाँ पर लगा सकती है, नेक पर लगा सकती है। ठीक है, इससे बच्चा एकदम रिलैक्स हो जाएगा। और मैं आपको ये सजेस्ट करूँगी कि पूरे विंटर आप इसको बनाकर रखिए, ये काफ़ी हेल्पफुल है। एक जो मैं आपको प्रिकॉशन बताने वाली हूँ, इसको भी जब भी आप इसको बना रही हैं तो आपको एक सावधानी बरतनी है। वो सावधानी क्या है कि जब आप कपूर डालने वाली होती हैं और उसमें ऑयल में जो भी आप ऑयल लेती हैं, जब उसमें आप कपूर डालती हैं तो गैस की जो बिल्कुल सिम रख के फ्लेम को बहुत ज़्यादा हाई ना रखें, क्योंकि आप जानते हैं कपूर है और कपूर बहुत जल्दी आग पकड़ता है। तो कभी कभी कैसा हो जाता है कि अगर आपने बहुत ज़्यादा फ्लेम कर दी गैस की तो ये आग पकड़ लेगा, जो कि क्या है, आपको जला सकता है, आपको इंजरी कर सकता है। इसलिए इसे सावधानी से बनाएं। अगर आप फ्लेम थोड़ी तेज़ कर रही हैं, कम कर रही हैं, तो पहले बर्तन हटा लें, उसके बाद ही करें कुछ भी। ठीक है, सावधानी बरतें। और ये आराम से ये सिम फ्लेम पर बन जाएगा, इसमें आपको बहुत ज़्यादा तेज़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो इजीली तरीके से ये बन सकता है। तो इस तरीके से आप बनाकर अपने बेबी को सर्दियों में आप सेफ रख सकती हैं। तो मैं आपसे उम्मीद करती हूँ कि ये आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। अगर आप मुझसे कुछ भी जानना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। मैं डेफिनेटली आपके लिए वो वीडियो बनाऊँगी। तब तक के लिए बाय बाय मॉम्स।